हाय एवरीवन। सो ये मेरे पास एक एचपी का मेम्ब्रेन कीबोर्ड है। आज अपन इसको खोल के देखते हैं कि इसके अंदर क्या निकलता है और क्या क्या रहता है, इसके कंपोनेंट्स क्या क्या है। सो सबसे पहले अपन बैटरी को हटा देते हैं। तो बैटरी मैंने ऑलरेडी हटा के रखी हुई है। ठीक है, सबसे पहले बैटरी को हटाना पड़ता है। फिर जो इतने सारे स्क्रूज दिख रहे हैं ये सभी को वन बाय वन खोलना पड़ेगा। ठीक है, तो अपन इसको खोलना चालू करते हैं। काफ़ी सारे स्क्रू हैं तो टाइम लगेगा। अब इसको ओपन करते हैं अपन सिंपली। बैक पैनल को हटा देंगे, ये गंदा सा थोड़ा गंदा है। सो ये है अपना मेन कीबोर्ड। मेम्ब्रेन क्या होता है? मेम्ब्रेन इसको बोलते हैं, ये जो एक शीट है इसको मेम्ब्रेन बोलते हैं। ऐसे 3 शीट लगी होती हैं इसमें। फर्स्ट शीट जो कंडक्टिव पैड होता है वो होता है। एक सेपरेट एक शीट होती है जिससे इनके बीच में गैप बन सके। और फाइनली एक शीट होती है जिसमें एक और कंडक्टिव पैड होती है जिसमें आपके बटन प्लेस होते हैं। अगर अपन इसको प्रेस करते हैं तो ये इसके थ्रू कॉन्टैक्ट पैड बना लेता है, इसके बीच में कॉन्टैक्ट बना लेता है। सो अपना जो भी बटन है की प्रेस होती है वो ट्रिगर हो जाती है। इसके अलावा इसमें कुछ नहीं होता, सिंपल से एक बेसिक सा कीबोर्ड होता है। ये मेम्ब्रेन शीट है, 3 मेम्ब्रेन शीट होती हैं। एक ये बीच में होल वाली पंच वाली, और ये एक सिंपल बटन वाली। ये सारी अपनी कीज लगी रहती हैं इसमें। इसको मैं लगा देता हूँ ऐसे ही। और ये अपनी मेन यूनिट होती है, एक छोटा सा एक आईसी होती है, सर्किट बोर्ड। सो इसको भी अपन खोल के देखते हैं। वैसे तो सिंपल सा है, छोटा सा है, बट फिर भी खोल लेते हैं। तो ये एक मेटल पीस है, जस्ट सिंपल वेट रखने के लिए। इनके जो कॉन्टैक्ट्स बनाए जाते हैं वो इस तरह के पतले से कॉन्टैक्ट्स होते हैं, इसलिए ये बनाए जाते हैं। इसमें दोनों सीट में होते हैं, इस वाली सीट में भी होंगे और जो कॉन्डक्टिव पैड में है इसमें भी होते हैं। इसमें कोई कॉन्टैक्ट नहीं होता, ये बीच में ये जैसे एक सेपरेट लेयर होती है ताकि उनके बीच में कनेक्शन ना बने, जब अपन प्रेस करें तभी बने। सो इसको अपन साइड में रख देते हैं। ये अपना मेन बोर्ड है, इसको भी खोल लेते हैं। निकल जाएगा क्या? तो ये निकल गया, छोटा सा बोर्ड है। ये इसकी जो सप्लाई वायर्स हैं ये 2 लगी हुई हैं सप्लाई वायर। ये ब्लैक एंड वाइट, ये प्लस प्लस होता है, ये रेड वाला, और ब्लैक वाला ग्राउंड होता है। ये अपना स्विच, कनेक्ट स्विच। इसके अंदर कुछ नहीं होता, सिंपल सा कीज होती हैं बस। ये जो ये ईपीआर रोम जो मैंने आपको पहले अपने उसमें बताई थी कैप्चर कार्ड की वीडियो में, इसमें भी इसी तरह की एक रोम चिप लगी हुई है। ये वो रोम चिप है और कुछ नहीं है। ये सिंपल से कंपोनेंट्स है, बेसिक कंपोनेंट्स होते हैं ये। छोटी सी ये इसकी एंटीना लाइन है, ये जो आप देख रहे हैं ये इसकी एंटीना लाइन है ना, डोंगल होता है उसके साथ कम्युनिकेट कर सके, ये सिग्नल वगैरह कैप्चर कर सके। 2.5 2.4 गीगाहर्ट्ज पे जो चलता है, बस तो सिंपल सा यही था। ओके, सो वीडियो देखने के लिए थैंक यू।